अस्सलामुअलैकुम। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मौसम चेंज है, वायरल इन्फेक्शन भी है, तो 90% लोगों को आम रूटीन में खांसी हो रही है। और जो ऐसे लोग हैं जिनको खुश्क खांसी होती है और किसी को वीपिंग कफ यानी कि बलगमी खांसी होती है, तो इसके लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाएं और वहाँ से ये सिरप पल्मानोल का सिरप परचेज़ करें। जो ड्राई कफ़ के लिए 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। अगर किसी को वीपिंग कफ़ है तो उसने आधा कप नीम गर्म पानी का लेना है, उसमें 3 चम्मच डालने हैं और सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर आपका मसला हल हो जाएगा।